बातमीपत्राला आता सुरुवात करूयात गोव्याच्या अर्पोरा परिसरात भीषण दुर्घटना घडल्या अर्पोराच्या नाईट क्लबमध्ये सिलेंडरचा स्फोट झाल्यानं भीषण आग लागली या आगीत तेवीस जणांचा दुर्दैवी मृत्यू झालाय मृतांमधील सर्वजण नाईट क्लबचे कर्मचारी असल्याची माहिती आहे अग्निशमन दलाकडून या आगीवर नियंत्रण मिळवण्यात आलंय गॅस गळतीमुळे हा स्फोट झाल्याची प्राथमिक माहिती समोर येते नाईट क्लबला सील करण्यात आलं असून पोलिसांकडून या घटनेचा तपास सुरू आहे ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है यहाँ पे अलपोड़ा के अंदर में एक रेस्ट्रा कम क्लब है वहाँ पे बारह बज के मिनट पर पुलिस कंट्रोल रूम में इंफॉर्मेशन आई कि वहाँ कोई फायर इंसिडेंट हुआ है और वहाँ इमीडियटली पुलिस और फायर ब्रिगेड और एम्बुलेंस वगैरह सब उन्हें रश किया उधर तो अब फायर तो अंडर कंट्रोल है और वहाँ से डेड बॉडीज सारी निकाली गई हैं तो उसमें टोटल जो डेथ काउंट है उसमें ट्वेंटी थ्री है और इसमें जो ज़्यादातर जो बॉडीज मिली हैं वो नीचे जहाँ किचन है इसका रेस्टोरें का वहाँ पर डेड बॉडीज मिली और अभी इस घटना के कारणों की जांच पुलिस करेगी और उसमें जो भी उसके कंक्लूजन निकल के आते हैं जांच के उसके हिसाब से हम लोग इसमें एक्शन हम लोग अनफॉर्चुनेट इंसिडेंस इस तरह का इंसिडेंट कभी नहीं होना चाहिए गोवा जैसे टूरिज्म स्टेट में कुछ जो इलीगल्स या विदाउट परमिशन इस तरह के जो चलाते हैं और इसी में जो फायर इंसिडेंट्स हुआ इसी के कारण यहाँ पे जो उनके स्टाफ और एक तीन चार टूरिस्ट जो अंदर थे मैं दो तीन यानी उनको जल के हुआ बाकी लोग बिकॉज ऑफ द सफोकेशन उनकी डेथ हो गई ऑल टुगेदर ट्वेंटी थ्री लोगों की डेथ हो चुकी है और जिनकी डेथ हो चुकी है उनके प्रति संवेदना मैं व्यक्त करता हूँ गोवा तो सरकार की तरफ से पूरी उसकी इंक्वायरी की जाएगी

दरम्यान पंतप्रधान मोदींनी या घटनेबद्दल दुःख व्यक्त केलंय या दुर्घटनेत मृत्युमुखी पडलेल्या मृतांच्या नातेवाईकांना दोन लाख रुपये तर जखमींना पन्नास हजार नरेंद्र मोदी यांनी यासंदर्भात ट्विट केलंय गोव्यातील अर्पोरा इथे झालेली दुर्घटना खूपच दुर्दैवी आहे ज्यांनी आपल्या प्रियजनांना गमावलंय त्या सर्वांप्रती माझ्या संवेदना जखमी व्यक्तींनी लवकरात लवकर बरं व्हावं अशी प्रार्थना परिस्थितीविषयी गोव्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी यांच्याशी चर्चा केली आहे प्रभावित व्यक्तींना मदत करण्यासाठी राज्य सरकार सर्वतोपरी प्रयत्न करत आहे असं ट्विट पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी आहे